हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका प्यारा दोस्त शुभम नेगी और आज मैं आपको नॉटिंघम वर्सेस समरसेट की इंग्लिश ओडीआई कप के मैच की टीम देने वाला हूं। ये सेफ़ टीम है, आप 10 to 20 मेंबर्स में खेल सकते हैं इसे। तो मेरी टीम होगी ये। इसमें आप क्रिस रीड को विकेट कीपर ले सकते हैं, डीन एल्गर जो कि बहुत बड़ी फॉर्म में है उनको आप कैप्टन बनाना, जॉन हिल्ड्रेथ लेना आप, पीटर ट्रेगो, पैंडम टेलर, ए होस और आर वेंडरमावे को आप वाइस कैप्टन बनाइएगा, जे एन बी और स्टुअर्ट ब्रॉड, हैरी गर्नियर, ओवरटन। तो दोस्तों ये मेरी आज की टीम है। और दोस्तों मैं इतने दिन से बिज़ी था तो मैं आपको और मैचों की वीडियो नहीं दे पा रहा था। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको और मैचों की वीडियो दूं तो आप कृपया करके प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए और अपनी अर्निंग्स बताइएगा अगर आप कुछ जीते हो मेरी टीम से तो। सो थैंक यू। और अगर आप नए मेंबर हैं और ड्रीम 11 ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड लेके आपको 100 रुपये मिल सकते हैं उसमें, जो कि मैं रेफरल कोड डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, उसे आप रेफरल कोड में डाल देना तो आपको 100 रुपये मिलेंगे उससे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप सपोर्ट करेंगे, मुझे सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपको रोज़ रोज़ाना नई नई टीमें दूंगा, फ्रेंड लीग की भी और सेफ टीमें भी। थैंक यू दोस्तों।